The need to find a new language for the music that you want to express, perhaps more beautifully, drives musicians like Deepak Shah to create new idioms. He calls himself an Indian classical raga pianist. I'm here at his studio in Andheri East to find out exactly what he means by that. You're watching Beat Street with me, Suhail Banerjee, as I travel across Mumbai to make more sense of the music around me, only on City First. One colorful Tuesday afternoon, I traveled to Deepak's beautiful house in Andheri. Curious, because I for one had never heard Indian classical being played on a piano. The sound of Deepak's piano is uncommon, but has the familiarity of traditional Indian classical instruments like the santoor, sarod, or even the sitar. But the piano, with its disjoint, equally tempered keys, has certain inherent disadvantages. Alankars or ornamentations, like the meen, are impossible to play on a piano, making it generally ill-suited for Indian classical music. For 150 years, however, the piano has found extensive use in the West and has been a mainstay of Western classical music repertoire. From Beethoven to Rachmaninoff, the piano has played a central role in compositions ranging from symphonies to solo pieces. Eventually, in the early 20th century, the piano found its way to the African-American communities in the southern United States and into that restless, young music known as jazz. Even
rock, with its wild energy and strong guitar riffs, has not been immune to the piano's charms. And so, Deepak's piano is unlike what I've usually heard. And this uniqueness is due to a quick playing style and the use of tremolo, or the trembling of a note. It is obvious that Deepak's technique does yield a unique and distinct sound. And I had to ask Deepak the story behind his passion and how he went about it. ये बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है कि जैसे मैं और मेरी वाइफ हम लोग को लॉन्ग ड्राइव्स के बहुत शौक है. हम लोग काफ़ी पूना वगैरह लॉन्ग ड्राइव पे जाते ही रहते वीकेंड्स वगैरह पे, और हम दोनों को म्यूज़िक सुनने का बहुत शौक है. मेरी गाड़ी में पूरी लाइब्रेरी भरी रहती है डिक्की में, आज कौन सा मूड है सुनने का, वो म्यूज़िक हम लोग सुनते हैं. तो एक बार ऐसी इंडियन क्लासिकल का सुनने का मूड आया, तो जाते जाते रास्ते में वी वर लिसनिंग टू वायोलिन, एन राजन जी का वायोलिन सुन रहे थे, और काफ़ी साउथ इंडियन वगैरह का भी वायोलिन का सीडी था वो सुन रहे थे. प्लस विश्व मोहन भट्ट जी ने जो मोहन वीणा जो बनाई है, जो बजाते हैं, वो एक्चुअली उन्होंने गिटार को मॉड्यूलेट करके बनाई हुई है. तो बेसिकली इट्स अ गिटार, उनको मॉड्यूलेट करके मोहन वीणा बने, तो उनकी सीडी सुनी. तो मैं ऐसे ही हम लोग सोच रहे थे कि भाई ये वेस्टर्न इंस्ट्रूमेंट के अंदर अगर इतना ब्यूटीफुल इंडियन क्लासिकल बज रहा है, और तभी मैं पियानो पे वेस्टर्न क्लासिकल कर रहा था, तो आई थॉट के व्हाई नॉट ट्राई ऑन पियानो. सो पियानो पे मैंने कोशिश शुरू की. ऑफ कोर्स मुझे बहुत टाइम लगा, मैं काफ़ी लोगों को मिला, संतूर प्लेयर, सितार प्लेयर को मैंने काफ़ी सुना, क्योंकि बेसिकली पियानो इज़ ए स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट. जैसे संतूर में तार होते हैं, ऐसे ही पियानो में भी स्ट्रिंग्स होते हैं. तो उसका जॉनर एक्चुअली देखा जाए तो काफ़ी मिलता जुलता है, काफ़ी स्टाइल एडोप्ट कर सकते. तो मैंने काफ़ी सर्च किया, रिसर्च भी किया, काफ़ी लोगों को मिला, म्यूजिशंस को कैसे बजाते हैं, मैंडोलिन प्लेयर को मिला, तो उनकी कुछ कुछ स्टाइल मैंने डेवलप करने की कोशिश की. Deepak's grandfather, Shantilal Shah, was a well-regarded composer in the Jain community. Deepak himself has been a composer for close to 20 years now, having given music for a number of Hindi and regional films. His childhood, spent in a musical family, had set the stage for him to be a full-time musician. म्यूजिक तो था फैमिली में, माई बोथ अंकल्स वेर वेरी सीनियर म्यूजिशियंस टू शंकर जैकिसन एंड ऑल द लेजेंडरी म्यूजिक डायरेक्टर्स. सो उनके साथ मैं रिकॉर्डिंग्स में भी जाता था, आर डी बर्मन वगैरह, तभी तो शंकर जैकिसन कह रहे, बहुत छोटा था उनके साथ रिकॉर्डिंग्स में जाता था, तो अलग अलग इंस्ट्रूमेंट देखने की क्यूरियोसिटी थी, तो उसमें
तबले पे पहले तो आ गया अब तो कि चलो तबला सीखना चाहिए, और था पहले से गिफ्टेड था मैं तबले में, तो मैंने तबला शुरू किया बचपन से. एंड आई लर्न फ्रॉम भवानी शंकर जी, इज़ ए वेरी गुड तबला प्लेयर ऑफ आवर फिल्म इंडस्ट्री. हम लोग सब स्कूल में ऐसे ही शौकिया बजाते थे, कोई गिटार बजाता था, कोई कीबोर्ड बजाता था, मैं रिदम बजाता था. तो हम लोग ऐसे ही नवरात्रि के शो है, गणपति के शो है, इधर उधर बिल्डिंग में ऐसे ही जस्ट फॉर एंजॉयमेंट करते थे. सो एक बार ऐसा हुआ कि नवरात्रि का कहीं शो था कहीं पे, और मेरा जो हम लोग के ग्रुप में जो कीबोर्ड प्लेयर था वो लास्ट मोमेंट पे उसको कुछ फैमिली में प्रॉब्लम हो गई तो आ नहीं सका शो के एक घंटे पहले. मैं रिदम पे था और हारमोनियम बजाना मुझे आता था, तो सब लोग ने मुझे ज़बरदस्ती बोला कि एक काम करो तुम कीबोर्ड बजाओ, अभी ये प्रॉब्लम आया है तो चलो ट्राई करते उसमें क्या है. तो बजाया, तो उस दिन से फिर कीबोर्ड ने मेरा पीछा नहीं छोड़ा. आज आप हरिप्रसाद चौरसिया जी का भी फ्लूट ले लो, उनको बोलो कि आप राव शिवरंजन जी बजाए, वो हज़ार बार बजाएंगे, हज़ार बार वो अलग बजाएंगे, क्योंकि वो उपज वाला मामला है. तो सेम वे मैंने पियानो में उसको डेवलप किया और सब राग धीरे धीरे करके सीखा काफ़ी लोगों से. तो मैंने काफ़ी पियानिस्ट का वीडियोस देखे, उनके फिंगर्स देखे कैसे यूज़ करते हैं, कैसे नई नई टेक्निक से बजाते हैं, तो वो काफ़ी सारी टेक्निक्स मैंने अडोप्ट की पियानो में, और इंडियन क्लासिकल में उसको कैसे जनरेट कर सकते हैं वो जनरेट करके एक नया जॉनर मैंने क्रिएट किया है. अभी रिसेंटली मैंने पौंडेचेरी में अरविंद आश्रम में परफॉर्मेंस दिया था, तो तीन दिन से मेरा नीचे बोर्ड लगा था कि दीपक सा इज़ गोइंग टू परफॉर्म ग्रैंड पियानो, और नीचे छोटे अक्षर मिल गया था इंडियन क्लासिकल पियानिस्ट. तो लोगों ने ऐसे ही आते जाते पढ़ा कि हाँ पियानो है, ठीक है ठीक है, पियानो वाले तो काफ़ी आते हैं यहाँ पर. उनका हॉल का एकोस्टिक बहुत अच्छा है, और रात के 9 बजे का समय था और हॉल के पूरे विंडोज़ वगैरह खुले हुए थे, और पूरा ओपन शांत एरिया है, नज़दीक में समुंदर भी है, तो बहुत ब्यूटीफुल एरिया है, और काफ़ी लोग आते जाते रहते हैं वहाँ से नीचे रास्ते पे. फर्स्ट फ्लोर पे हॉल था. हार्डली प्रोग्राम शुरू हुआ मेरा तो हार्डली 20-25 जन थे, और धीरे धीरे फिर मैंने डेवलप किया पियानो. और यू कांट बिलीव कि विद इन हाफ एन आवर वो 50 आदमी में से कम 400 आदमी आ गए. तो वो एक काफी अलग एक्सपीरियंस रहा कि चलो आई एम, मुझे थोड़ा बहुत सक्सेस मिल रहा है ऐसा लगा. आउट ऑफ द वेरियस इनोवेशंस एंड एक्सपेरिमेंट्स दैट दीपक हैज बीन डूइंग विथ हिज पियानो,
The one that is the most amazing is his attempt at creating a new world record. And this he is doing by playing Raag Yaman at an amazing speed of 380 notes per minute. वाले ने एक माइलस्टोन रखा है कि अगर आप वो एक्स स्पीड में बजाते हो तो यू आर द फास्टेस्ट पियानिस्ट इन वेस्टर्न क्लासिकल म्यूजिक. सो द डावर इज अभी तक का रिकॉर्ड है वो 350 नोट्स पर मिनट का रिकॉर्ड है, बट दैट इज इन वेस्टर्न क्लासिकल म्यूजिक ओनली बम्बलबी. अभी मैंने इंडियन क्लासिकल में कुछ नई स्टाइल डेवलप करके और रागा बेस में पियानो में मैं जो बजा रहा हूँ उसमें आई हैव जस्ट अचीव्ड 380 नोट्स पर मिनट. 380 नोट्स पर मिनट, या अच्छा. तो वो 380 नोट्स पर मिनट का रिकॉर्ड है, लेकिन मैंने गिनीस को ये बात मैंने इन्फॉर्म की उन्होंने, सो दे रियली अप्रिशिएट दिस. बट उनकी कैटेगरी में इंडियन क्लासिकल म्यूजिक एज ए जॉनर नहीं है, सो दे हैव स्टिल नॉट रिकॉग्नाइज्ड. सो दे हैव टू क्रिएट दिस जॉनर एंड देन आई एम एलिजिबल फॉर अप्लाइंग द फास्टेस्ट पियानिस्ट. सो ये इंडियन क्लासिकल है कि यू हैव टू स्ट्रगल, आपको इसको एक रिकॉग्निशन देना पड़ेगा. काफ़ी सारे इंस्ट्रूमेंट है, जैसे संतूर आया था तो संतूर भी इनिशियली कश्मीर का फोक इंस्ट्रूमेंट है, लेकिन उसको बहुत स्ट्रगल करना पड़ा एज ए क्लासिकल के लेवल पे जाने के लिए. आज इजीली रिकॉग्नाइज है. तो मतलब फॉर अ लॉन्ग टाइम संतूर को इंडियन क्लासिकल इंस्ट्रूमेंट ही नहीं माना जाता, नहीं माना था. तो पंडित शिव कुमार शर्मा है, उन्होंने काफी लोगों ने बने वो, तो उन्होंने काफी किया, स्ट्रगल रहा है. हाँ, तो इंस्ट्रूमेंट का खुद का एक स्ट्रगल है, आर्टिस्ट का अलग स्ट्रगल है, इंस्ट्रूमेंट का खुद का एक स्ट्रगल है. इंस्ट्रूमेंट का भी खुद का एक स्ट्रगल है, अपने आप को रिकॉग्नाइज करना कि ये भी बच सकता है. As an earnest musician, eager to learn and experiment. This is his music and his passion. Keep watching Beat Street with me, Suhail Banerjee, as I discover the various ways in which music is played and heard in the city of surprises that Mumbai is. We'll be right back.